لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بطن خفيات الأمور ودلت عليه أعلام الظهور ثم الصلاة والسلام وأفضل التحية والإكرام على سيد الأنبياء والمرسلين طه وياسين مولانا ومولى الثقلين جد الحسنين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد لا سيما على أخيه ووسيه ووزيره وخليفته وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين واللعنة الله الدائمة الباقية من الآن إلى قيام يوم الدين على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال مولانا الإمام علي بن موسى رضى عليه الصلاة والسلام بسم الله الرحمن الرحيم يا ابن الشبيب إن كنت باكيا فابكي للحسين فإنه ذبح كما يذبح الكبش صلوات فرد بار محمد ایزان گرام قدر ماتمداران امام مظلوم کربلا آٹھویں امام کی یہ مشہور و معروف حدیث جس میں مولا فرما رہے ہیں اپنے صحابی سے اور ظاہر ہے کہ یہ حکم صرف صحابی کی حد تک نہیں ہے یہ ہم تمام کے لیے امام کا حکم ہے اور ظاہری الفاظ سے یہ سمجھا جا سکتا ہے اس کو سمجھنا زیادہ مشکل نہیں ہے کہ مولا کہہ رہے ہیں کہ اگر رونا ہو تو میرے جد پہ رویا کرو اور اسی طریقے سے ایک روایت آپ حضرات نے ضرور سنی ہوگی کہ شہزادی سلام اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میرے بیٹے پہ روئے گا کون تو پھر پیغمبر اسلام فرماتے ہیں کہ خدا ایک قوم پیدا کرے کبھی آپ نے غور فرمایا کہ شہزادی سلام اللہ علیہ سے لے کر تقریباً ہر معصوم تک امام حسین اسلام کے اوپر گریہ کرنے والوں کی تمنا کی گئی یا بعض اوقات حکم دیا گیا ہے کہ ایسے رو جیسے جوان بیٹے کے مرنے پر ضعیف ماں روتی ہے اور فرمایا کبھی آپ نے غور فرمایا کہ رونا اور ہنسنا انسان کے جذبات سے تعلق رکھتا ہے اس کا جو سبب ہوتا ہے وہ انسان کے اندر پیدا ہوتا ہے آپ کسی کو کہہ کے نہ ہنسا سکتے ہیں نہ رولا سکتے ہیں شاید ہنسی آ جائے انسان کے کہنے پر زبردستی لیکن یہ تو دل کی کیفیت اور جذبات کی حالت کا نام ہے کسی کے کہنے سے نہ کوئی روتا ہے نہ کسی کے کہنے سے کوئی ہنستا ہے اور اگر ہنس اور رو بھی لے پھر بھی آرڈر دینا تو بالکل عقل میں نہیں آتا کہ کسی سے کہا جائے کہ تم فلاں انسان کے اوپر رو آپ کے یہاں دیکھا ہوگا کبھی انتقال ہو جائے لوگ آتے ہیں تو صاحب غم گلے لگ جاتا ہے کہہ دیتا ہے ملی سے بیٹھ جانا یا اگر بنا کھانا کھائے کوئی چلا جائے تو ناراض ہو جاتا ہے لیکن بنا روئے کوئی چلا جائے اس پر نہیں ناراض ہوتا توجہ فرما رہے ہیں یعنی رونا اور ہنسنا انسان کے جذبات سے تعلق رکھتا ہے جب وہ کیفیت ہوگی تو انسان روئے گا نہیں ہوگی تو نہیں روئے گا اگر وہ کیفیت ہو گئی تو آپ کے کہنے کی ضرورت نہیں ہے وہ خود روئے گا اور اگر وہ کیفیت نہیں ہے تو پھر آپ کے کہنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے وہ نہیں روئے گا پھر توجہ چاہتا اگر یہ بات گفتگو سمجھ میں آ گئی پھر ائمہ طاہرین ہم سے اور آپ سے رونے کا مطالبہ کیوں کرتے ہیں یا شہزادی سلام اللہ علیہ نے رونے والوں کی خواہش کیوں ظاہر کی وہ تو ظاہر ہے شہادت امام حسین کی خبر سننے کے بعد جس کا دل چاہے گا وہ تو خود بخود روئے گا اس کو کہنے کی ضرورت نہیں یہی عرض کر رہا ہے ایک صلوات پڑھتے ہیں بار محمد و آل محمد اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد اس کے لیے مقدمے کے طور پر کچھ باتیں ملاحظہ فرما لیں کہ سب سے پہلے خداوند عالم نے جب انسان کو اس دنیا میں بھیجا تو خلقت کا سبب کیا قرار دیا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون میں نے تمہیں اس دنیا میں اس لیے بھیجا ہے تمہیں نہیں بلکہ تمہارے ساتھ جناتوں کو بھی انسان اور جنات کو اس لیے بھیجا ہے تاکہ یہ عبادت کر سکیں
तवज्जो से सुनिएगा, असल सवाल हमारा वही है कि इंसान को रोने का हुक्म कैसे दिया जा सके या रोने की ख्वाहिश कैसे की जा सके। तो खुदावंद आलम ने इस पूरे काफिले इंसानियत को एक साथ एक जुमले में समेट दिया कि मैंने तुम्हें इसलिए भेजा है कि तुम इबादत कर सको। अब वो इबादत चाहे जो हो, अल्लाह की इबादत हो, लोगों का दिल खुश करना हो, पब्लिक सर्विस हो, जो भी हो, लेकिन बहरहाल एक लफ्ज़ में अगर समेटा जाए तो इबादत। और इन लोगों में सबसे अच्छी इबादत किसकी है? ज़ाहिर है जो सबसे अच्छा इंसान होगा पैगंबर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा तो कोई नहीं हो सकता। तो पहले तो कहा कि तुम्हें भेजा ही गया है कि इबादत करो, और अल्टीमेटली सबसे अच्छी इबादत उसकी होनी चाहिए जो सबसे अच्छा इंसान है। लेकिन वहाँ हम देखते हैं तवज्जो चाहते हो तो खुदा बंदे आलम ने हमसे कहा कि तुम इबादत करो, तो जिसकी सबसे अच्छी इबादत है वहाँ तो खुदा को और खुश होना चाहिए कि मेरा हबीब मेरी इबादत कर रहा है, और वहाँ मामला उलट गया। या अय्युहल मुज़म्मिल, खुदा बंदे आलम ने अपने हबीब को मुखातब करते हुए सूरह मुज़म्मिल और सूरह मुदस्सिर दोनों में पैगंबर इस्लाम को कहा कि ज़रा आप नरमी अख्तियार करें। قم الليل الا قليلا نصفه او انقص منه قليلا, रातों को आप बहुत ज़्यादा क़याम किया करते हैं, कम कर दीजिए, نصفه आधी रात कम कर दीजिए, आधी रात तक او انقص منه قليلا, बल्कि उस आधी रात में भी कुछ कम कर दो। तवज्जो चाहता हूँ, एक तरफ तो खुदावंद आलम हमसे इबादतें मांग रहा है, दूसरी तरफ जब खुदावंद आलम को उस इंसान की इबादत नज़र आई कि जो उसकी मखलूक़ात में सबसे ज़्यादा अफजल था, तो उसके लिए खुदावंद आलम कह रहा है कि इबादतें कम कर दो। पसंदीदा अमल इबादत, लेकिन सबसे अच्छी इबादत जिसकी, वहाँ पर खुदा बंदे आलम कह रहा है कि मा अनज़लना अलैकल कुरान लितशका, ए मेरे नबी, हमने आपके ऊपर ये कुरान और शरीयत इसलिए नहीं नाजिल की कि आप परेशान हो जाएं, आप अपने आप को मशक्क़त में डाल दें। मैं कहूँगा मेरे माबूद, हम जैसे दो पैसे की इबादतों वालों से तो तू खुद कह रहा है बार बार की इबादत करो, और जिसकी इबादत सबसे अच्छी है उससे तो कह रहा है कि कम कर दो, बंद कर दो, उसको तो और हुक्म होना चाहिए या कम से कम चुप ही रहता। अजब नई आवाज़ कुदरत आए कि जब तक मैं इबादत की फजीलत पर गौर कर रहा था तो मुझे तुम्हारे हक़ में यही बेहतर था कि तुम्हें इबादत का हुक्म दे दूँ, लेकिन जब मैंने अपने हबीब की परेशानियों के मद्देनज़र रखा, हबीब की इबादत और उनकी तकलीफ़ों को एक साथ रखा, तो मेरे हबीब की मोहब्बत ने इस बात पर मुझे गवारा न किया कि मेरी इबादत के लिए मेरा ये महबूब तरीन बंदा अपनी पेशानी पर पसीने को सजा ले, मेरी इबादत के लिए जबीन खातिर पैगंबर पे कोई शिकन पड़ जाए। तवज्जो चाहे तो इसके अलावा कोई और वजह नहीं है कि खुदावंद आलम अपने हबीब को मना कर रहा है? क्या नऊज़ुबिल्लाह पैगंबर इस्लाम की इबादतें खुदा को अच्छी नहीं लगती क्या? अगर हमारी इबादतें तो उनकी तो और ज़्यादा अच्छी लगी। उसके बावजूद अगर खुदावंद आलम मना कर रहा है तो एक ही वजह हो सकती है कि खुदावंद आलम अपने इस महबूब तरीन बंदे को परेशान नहीं देख सकता। खुदावंद आलम पैगंबर इस्लाम के चेहरे पर थकावट के आसार नहीं देख सकता, उनकी निगाहों में खस्तगी की अलामतें नहीं देख सकता, इसके अलावा कोई और वजह नहीं। ये दो बातें हो गई, एक खुदावंद आलम हमसे इबादत का तकाजा कर रहा है, दूसरी बात अगर पैगंबर इस्लाम से इबादतों में कमी करने का हुक्म दे रहा है तो उसकी वजह मोहब्बत है, कुछ और नहीं है। अब ये दोनों बातें अगर आपको समझ में आ गई हों, अब आइए उन रिवायतों पर कि जब इमाम हुसैन इस्लाम की शहादत की खबर पैगंबर इस्लाम को मिलती थी तो बे अख्तियार गिरिया फरमाया करते थे। शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी, जिन्होंने तोहफ़े इस्ना अशरिया लिखी, इतनी मज़बूत किताब, इमाम हुसैन इस्लाम के बारे में भी उन्होंने लिखा, आता है कि कहते हैं कि वो अपने घर में मजलिस किया करते थे, यानी ये मामला अलग है इमाम हुसैन इस्लाम। तवज्जो से सुनिएगा, वो लिखते हैं कि आसमान में जितने फरिश्ते थे सब के ज़रिए शहादत इमाम हुसैन इस्लाम की खबर पैगंबर इस्लाम तक पहुँचाई गई, तो क्या इससे तकलीफ़ नहीं होती थी? पैगंबर इस्लाम अपने हाथों में लेकर गिरिया करते थे। अब जो लोग कहते हैं कि शहदाए करबला तो ज़िंदा हैं, ज़िंदा को रोने का क्या फ़ायदा, दिल चाहता उनसे अर्ज़ करूँ कि हम चाहे जितना ज़िंदा मान लें, लेकिन बहरहाल ये एक मेटाफोरिकल और एतबारी ज़िंदगी है, उस ज़िंदगी के बराबर नहीं है जो इमाम हुसैन इस्लाम सन 60 हिजरी में थी उनकी। तो हम अगर इस ज़िंदगी में रो रहे हैं, तुम्हें एतराज़ हो रहा है, काश पैगंबर इस्लाम से पूछो कि वो उस ज़िंदगी में हुसैन को अपनी आगोश में लेके क्यों हंसू बाहर। गौर फरमा रहे, अगर रोना बिदअत है या ज़िंदा इंसान पे नहीं रोना चाहिए, तो आगोश रसूल में जो हुसैन है वो तो बिल्कुल ही ज़िंदा है, तो अगर वहाँ रोया जा सकता है
तो इस ज़िंदगी में भी रोया जा सकता। पैगम्बर इस्लाम ने हर फरिश्ता, और आसमान में कितने फरिश्ते हैं आप गिन नहीं सकते, यानी कोई तादाद नहीं है कि जितने फरिश्ते। एक तरफ खुदावंद आलम अपने हबीब के परेशान हो जाने के खौफ से दुनिया में जो सबसे ज़्यादा फेवरेट चीज़ अल्लाह की है, सबसे ज़्यादा पसंदीदा चीज़ इबादत, उसमें कमी बर्दाश्त कर रहा है कि कमी हो जाए इबादत में चलेगा, लेकिन मेरा हबीब परेशान नहीं होना चाहिए। और ये जो ख़बर शहादत है इमाम हुसैन, अगर सिर्फ़ एक बार की होती बात तो मसला समझ में आ सके। हर फरिश्ते से क्या पैगम्बर इस्लाम इसने परेशान नहीं होते, इतना परेशान होते थे कि पैगम्बर इस्लाम एक बार मस्जिद से बाहर निकले और फरिश्ता आया कि आपका यह नवासा मैदान करबला में 3 दिन का भूखा प्यासा शहीद किया जाएगा। पैगम्बर इस्लाम वहीं से वापस हो गए मस्जिद में, मिंबर पे गए और कहा मेरा ये हुसैन है, मेरे हुसैन और अहले बैत से आगाह रहना, होशियार रहना, कहीं तुम इनको परेशान ना कर लो। हाजा हुसैन उन फारिफू, ऐसे ही बैकग्राउंड वाली हदीस है कि पैगम्बर इस्लाम को फ़ौरन ख्याल, वरना मदीने वालों के बीच में ये कहना कि ये हुसैन है इसको पहचान लो कोई ज़रूरत है? आज का ज़माना भी नहीं था कि मसलन उमरा में कोई एक इंसान रह रहा है जिसको आप नहीं जानते, गिनती के लोग। और मस्जिद नबवी में हर इंसान का आना जाना और मौलाए कायनात के घर का दरवाज़ा उसी मस्जिद में खुलता था, तो कोई सवाल नहीं है कि लोग ना जानते रहोगे। ऐसे लोगों के बीच में कहना कि हाजा हुसैन उन फारिफू, यानी मामला कुछ और है, ये समझाना चाह रहे पैगंबर इस्लाम कि मेरे और हुसैन के ताल्लुक को याद रखना, पहचानते तो हो लेकिन ये पहचान या जो मारफत है इसको बाकी रखना आइंदा। खैर, गुफ्तगू हो रही थी कि पैगंबर इस्लाम को खुदावंद आलम इबादतों से रोकता है तकलीफ़ ना होने देने के लिए, और दूसरी तरफ खुदावंद आलम आसमान का हर फरिश्ता भेज रहा है ताकि खबर शहादत, अगर एक बार मालूम कराना होता कि आपका यह नवासा, तवज्जो चाहता हूँ, कुछ दिनों के बाद शहीद हो जाएगा, तो एक फरिश्ता काफ़ी है हमें और आपसे। अगर एक बार बता दिया जाए, दो और दो चार होते हैं, तो क्या हर बार कैलकुलेटर लाकर प्रूफ करने की जरूरत है? नहीं, अकलमंद इंसान को अगर पैगंबर इस्लाम को सिर्फ बताना मकसूद होता तो एक बार काफ़ी था, लेकिन आसमान का हर फरिश्ता आकर बता रहा है और पैगंबर इस्लाम उसके बाद गिरिया भी फरमा रहे हैं। अब ऐजान ग्रामी दिल चाहता है कि अपने परवरदगार आलम की बारगाह में सवाल करूँ, मेरे महबूद हमें समझ में नहीं आता, कुरान में तूने बारहा अपने हबीब को मना कर दिया इबादतों से, हालांकि वो इबादतें तुझे सबसे ज़्यादा पसंद है, उसके बावजूद हम देखते हैं कि शहादत हुसैन की खबर भेजकर बार बार अपने हबीब को रुला भी रहा है। अजब ने आवाज़ कुदरत आए, जब तक मैंने अपने हबीब की परेशानियों को मद्देनज़र रखा मैंने इबादतों से मना कर दिया, लेकिन जब सवाब गिरिया हुसैन पे नज़र गई तो मेरी गैरत ने गवारा ना किया कि दुनिया तो इस सवाब से महरूम ना रहे और मेरा हबीब महरूम रह जाए। लिहाजा जब तक परेशानियों की बात थी हबीब को रोका जाता रहा, लेकिन जब हुसैन की मजलूमियत पर आंसू बहाने वालों पर नज़र गई तो मैंने ये सोचा कि जहां पूरी दुनिया हुसैन पर आंसू बहाने का सवाब ले रही है वहीं मेरा हबीब इस सवाब से महरूम न रहने पाए। एक सलवात पढ़ दे बार मोहम्मद वाले मोहम्मद। इसके अलावा कोई और वजह नहीं है। अगर आप कहें कि पैगंबर इस्लाम को सवाब की क्या ज़रूरत, उसी सिर शहादतैन में शाह अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी ने लिखा, वरना एक इंसान के जहन में आ सकता है कि आखिर इस सवाब की ज़रूरत क्या है उनको, वो लिखते हैं और ये बड़ा नाम है अब्दुल हक, उनको शॉर्ट में मुहद्दिस दहलवी कहते हैं। एक किताब उनकी तोहफ़ा इसना अशरिया है जिससे सख्त किताब शियों के ख़िलाफ़ कोई नहीं, और ये सिर शहादत है। वो लिखते हैं कि पैगंबर इस्लाम को खुदावंद आलम ने हर फजीलत तो दी थी लेकिन शहादत नामी फजीलत उनके दामन में नहीं थी, तो खुदावंद आलम ने इस कमी को यूं पूरा किया कि अब तक जिसको भी शहादत मिलती थी असहाब को या मोमिनीन को, शहादत की दो किस्मों में से एक ही मिल सकती थी, एक होती है शहादत सिर्री और एक होती है जहरी, एक होती है मख्फी तौर पर, एक होती है आला लैलान। ये मख्फी और आला लैलान क्या होती, उन्होंने फिर इसको एलेबरेट किया, कहा कि सिर्री शहादत यानी जहर के ज़रिए और जहरी शहादत तलवार के ज़रिए। वो कहते हैं कि अब तक मुसलमान जो भी शहीद हुआ था या सिर्री शहादत उसकी होती थी या जहरी शहादत होती, खुदावंद आलम ने अपने हबीब को शहादत तो नहीं दी लेकिन इस शहादत वाले गोशे को ऐसा कम्प्लीट किया कि दो बेटे दे दिए या दो नवासे दे दिए, एक को सिर्री शहादत मिल गई एक को जहरी शहादत मिल गई। यानी तारीख़ शहादत में लोग ये सोचते थे कि पैगंबर इस्लाम के दामने इस्मत में शहादत नामी गौहर नहीं है,
खुदावंद आलम ने इस कमी को ऐसा पूरा किया कि जो किसी शहीद के पास नहीं है। कोई भी या सिर्री तौर पे शहीद हो सकता है या जहरी तौर पे शहीद हो सकता है। पैगंबर इस्लाम को खुदावंद आलम ने दो नवासे देकर पैगंबर इस्लाम के दामन किरदार में सिर्री शहादत भी डाल दी और जहरी शहादत भी डाल दी। एक सलवात पढ़ते बार मोहम्मद वाले मोहम्मद तो इससे ये साबित होता है कि पैगंबर इस्लाम को चाहे ज़रूरत हो या ना हो लेकिन निगाह महबूब में पैगंबर इस्लाम का दामन इस्मत किसी फजीलत से खाली रह जाए ये गवारा नहीं होता। लिहाजा आप ये ना सोचें कि इमाम हुसैन पर रोकर जहां हम सवाब ले रहे हैं वहीं पैगंबर इस्लाम को भी कोई सवाब चाहिए होगा। नहीं, सवाब की ज़रूरत नहीं है। पैगंबर इस्लाम के दामन में कोई मामूली सी फजीलत न रहे ये खुदावंद आलम गवारा नहीं कर सकते। तवज्जो चाहता हूँ। अब ये बात अगर गुफ्तगू समझ में आ गई हो कि अगर पैगंबर इस्लाम से खुदा गिरिए का सामान पैदा कर सकता है, पैगंबर इस्लाम को बार बार खुदा फरिश्ते भेज कर रुला सकता है कि ये महरूम न रहें, तो क्या अइम्मे ताहिरीन ये बात गवारा कर सकते हैं कि आप इस फजीलत से महरूम रह जाएं? क्या शहजादी सलामुल्लाह अलैहा गवारा कर सकती हैं कि फ़िलिस्तीन के पत्थरों को तो सवाब मिल जाए, मदीने के आसमान को तो सवाब मिल जाए हुसैन के ऊपर गिरिया करने का, लेकिन हमारे चाहने वाले इस गिरिए से महरूम रह जाएं? अब एक अहम सवाल ये पैदा होता है कि आखिर इस गिरिए में सवाब ही क्यों है और ये सवाब किस बुनियाद पर है? एक सलावत पढ़ते बार मोहम्मद वाले इसको समझने के लिए जाने ग्रामीण आपको खुदावंद आलम का निज़ाम अदालत समझना पड़ेगा। निज़ाम अदालत क्या है? निज़ाम अदालत यह है कि मजलूम की आह मजलूम के खून से ज़्यादा असरअंदाज होती है। जालिम एक जुमला मशहूर है, हत्ता एक लोग इसको हदीस समझते हैं, हदीस नहीं है, कि यबका अल-हुक्म माल कुफ्र वला यबका माल जुल्म। हुकूमत कुफ्र के साथ तो बाकी रह सकती है लेकिन हुकूमत जुल्म के साथ बाकी नहीं रह सकती। और ये बहुत मशहूर जुमला है। इसका मतलब क्या हुआ कि खुदा वंदे आलम की अदालत का तकाजा ही है। और आप देखें, तारीख उड़ा कर देख लें, जालिम कभी भी ज़्यादा दिन तक रह नहीं पाए। जुल्म 100 साल, 150 साल, 200 साल, हमारी हिंदुस्तान का कैपिटल दिल्ली, हर 100 साल में एक आफत उसके ऊपर आ जाती है। क्यों? क्योंकि जब पहला बादशाह या हाकिम जुल्म करने लगता है तो खुदा वंदे आलम उसको तब्दील कर दिया करता है। वलन तजदल सुनतिल्लाह तब्दीला। एक खुदा वंदे आलम की शरीयत है और एक खुदा वंदे आलम का कानून फितरत है। तो कानून फितरत अपना हुक्म लगाता रहता है। कानून फितरत यह है कि जुल्म करने वाला कभी बाकी नहीं रहता और मजलूम का हिमायत करने वाला हमेशा बाकी रहता। आप गौर फरमाएं, कोई एक इंसान हो, अपने इलाके में आप आजमा लीजिएगा, कोई एक इंसान हो उसके ऊपर पूरा मोहल्ला जुल्म कर रहा है, हर इंसान जुल्म कर रहा है, लेकिन एक न एक इंसान आपको मिल जाएगा जो उस मजलूम का हामी होगा। तवज्जो चाहता, और वही इंसान क़यामत के दिन अल्लाह दलील के तौर पर पेश करेगा बकिया उन लोगों के लिए कि जो जुल्म का साथ दे रहे थे। किसी बिल्डिंग में मसलन हर इंसान नमाज सुबह नहीं पढ़ता, लेकिन एक बंदा कम अज़ कम आपको मिल जाएगा जो नमाज सुबह पढ़ता। किसी इलाके में हर इंसान मसलन फ़लाँ किस्म का गुनाह करें, लेकिन एक न एक इंसान आपको मिल जाएगा जो गुनाह नहीं करे। यह है कानून फितरत। खुदा वंदे आलम इतमाम हुज्जत के लिए एक इंसान को रखता है। इसे मौलाए कायनात ने ऐसा, और कभी कभी ये चीज़, ये खुदा वंदे आलम की हुज्जत इंसान के बजाय नेमत हो जाती है। नहजुल बलागा मौला इरशाद फरमाते हैं कि जब देखो कि तुम्हारे गुनाहों के बावजूद खुदा वंदे आलम तुम्हारे ऊपर नेमतें नाजिल किए जा रहा है, किए जा रहा है, किए जा रहा है, फ़ाहज़र हो, तो ये अल्लाह से डरने का मकाम है, क्योंकि ये नेमतें क़यामत के दिन इतमाम हुज्जत बन जाएंगी। खैर, मैं अर्ज़ कर रहा था कि खुदा वंदे आलम का कानून फितरत है कि जालिम का साथ देने वाला मिट जाता है और मजलूम का साथ देने वाला हर ज़माने में चाहे थोड़ी ही तादाद हो लेकिन बाकी रहता है। अब अगर आप जालिम के साथ हैं तो चाहे वो 42 मुल्कों वाली खिलाफत का बादशाह ही क्यों ना हो, एक न एक दिन आपका नामो निशान मिट जाएगा। लेकिन अगर आप मजलूम का साथ देते हैं तो चाहे आप 90 बरस के हबीब इब्न मज़ाहिर ही क्यों ना हो, आपको खुदावंद आलम की तरफ से वो जज्बा दिया जाता है जो दुनिया के जवानों के अंदर भी नहीं पाया जाता। एक सलावत पढ़ते बार मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो मजलूम पे रोना आपको इंटरनली और मेंटली इतना मजबूत बना देता है कि जो दुनिया की कोई और चीज़ नहीं कर सकती। तवज्जो चाहता हूँ। अंदर एहसास जो होता है वो एहसास
एक जुमला अर्ज़ कर दूँ कि दुनिया वाले जो कानून बनाते हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशन या लेजिस्लेशन होता है, वो ऑन पेपर मुसलमानों से भी अच्छा है बाज़ जगहों पर, लेकिन अंदर से कोई आवाज़ उसमें नहीं रखी गई। अब जाहिर सी बात है, दुनिया वाले इंसान के दिल पे कैसे हमला कर देंगे। लिहाजा ऑन पेपर भी वो कानून बना सकते हैं, नतीजतन हम देखते हैं कि जब तक इंसान का मूड है वो उस कानून को मानता है, जिस दिन उसका इरादा बदला नहीं मानता। जंतर मंतर पे कितने प्ले कार्ड उठाकर लोग एहतजाज करते हैं, तो क्या जुर्म ख़त्म हो गए? नहीं ख़त्म हो गए। क्यों? क्योंकि जुर्म के खिलाफ आप बाहर से सज़ा और जजा का ऐलान करते हैं, तो बाहर से जजा और सज़ा का ऐलान जब तक काम करेगा करेगा, जिस दिन उसके ऊपर काम, मसलन आप कहें कि मैं 1,000,000 रुपये आपको दूंगा फलां काम पर, ठीक है, वो हम जैसे गरीबों के लिए तो अट्रैक्टिव होगा, लेकिन वो इंसान की जिसके पास पहले से 1,000,000,000 है, उसके लिए वो जजा काम नहीं करेगी। उसी तरीके से सज़ा, आप कहें तुम्हें 6 महीने जेल में रख देंगे, तो मसलन आप जैसे साहिबान इज़्ज़त, आपके लिए 1 दिन की जेल भी मौत के बराबर है, लेकिन मुझ जैसे अफराद कि जिनकी कोई इज्जत नहीं, उनके 6 महीने का 6 साल आप जेल में रख दीजिए। तो इसका मतलब कि जजा और सज़ा दुनिया की ना सबके ऊपर नाफिज़ की जा सकती है, और ना सबको डरा सकती है, ना सबको तशवीक दिला सकती है, लेकिन इस्लाम ने जजा और सज़ा अंदर से रखी। और फरमा रहे हैं ना जन्नत आपने देखी, बाज़ औक़ात लोग सवाल करते हैं कि जन्नत और जहन्नम जो हमने देखी नहीं तो फ़ायदा क्या? मैं कहता हूँ उसका सारा मज़ा ही है कि आप ना देखें। एक बार जिस चीज़ को आपने देख लिया, ना आप उस सज़ा से डरेंगे और ना जजा में कोई अट्रैक्शन रह जाएगा। लिहाजा कोई ये सवाल ना करेगा खुदावंद आलम जन्नत जहन्नम फ़ादे, हमने सारा खेल ही ये है कि आप ना देखें तो उसका सस्पेंस बना रहता है, तो आप डरते हैं। खैर, मैं अर्ज़ कर रहा था कि खुदावंद आलम ने अपना निज़ाम इंसान के अंदर से रखा है, अंदर से डराया है, और जब तक इंसान खुदावंद आलम के खौफ से किसी मजलूम की हमायत करता रहता है, तब तक तो खुदावंद आलम का साथ और खुदावंद आलम की नेमतें उसके ऊपर होती हैं, लेकिन अगर मजलूम के साथ चला गया, ऐसी जानकारी असल चीज़ जो आपको किसी अच्छे काम पर ले जाती है या बुरे काम पर ले जाती है, वो है आपके अंदर का एहसास, एहसास है जुर्म और एहसास है बेखताई या बेजुर्मी, एहसास है मासूमियत एक तरह से कह लीजिए आप, हालांकि वो वाले मासूम अलग है, ये ऐसा जैसे हम कहते हैं मासूम बच्चा, तो वो एहसास है मासूमियत आपके अंदर और एहसास है जुर्म, ये दो चीज़ आपकी ज़िंदगी को, हत्या कि आपके जहन को पुरसकून बनाती है। एक चोर है, जा रहा है किसी इंसान के घर में चोरी करने के लिए, तो बग़ैर तैयारी के तो नहीं जाएगा, सारी तैयारियां उसने कर ली, चेहरे पे नकाब भी ओढ़ लिया, स्ट्रीट लाइट भी ऑफ है, मोहल्ले में कोई और नहीं है, रखवाली करने वाले कुत्ते भी नहीं है, सारा इंतज़ाम, घर में कोई और भी नहीं है, सारे घर के अफराद कहीं गए हुए हैं, एक बीमार इंसान है घर में, आइडियल सिचुएशन है चोरी करने के लिए। वो चला और दबे कदमों से जा रहा है, बिल्कुल घर के पास पहुंच गया और अपनी उस चोरी को अंजाम देना चाहता है, मामूली से खांसने की आवाज़ आई उस बीमार की और ये 10 कदम पीछे हो गया। आप बता सकते हैं किस बुनियाद पे पीछे हो गया? ये वही इंसान है जो दरियाओं में रास्ता बना लेता है, ये वही इंसान है जो पहाड़ों के दरमियान से सुरंगें खोद देता है, ये वही इंसान है जो वो काम कर लेता है जो दुनिया की कोई और मखलूक सोच तक नहीं सकती। इस मजबूत तरीन इंसान को एक बीमार इंसान की मामूली सी खांसी ने 10 कदम पीछे कर दिया। क्यों? एहसास है जुर्म, इसे मालूम है कि मैं वो काम कर रहा हूँ जो गलत है, तो एहसास है जुर्म इंसान को कमज़ोर बना देता है, और उसी तरीके से एहसास है मासूमियत कि मैं गलत नहीं हूँ, एक मामूली से परिंदे को चील के ऊपर हमलावर कर देता है, एक मामूली सी मुर्गी जो बिल्लियों से डर के भाग जाया करती थी, एक वक्त वो आता है कि वो उसी बिल्ली पे हमलावर हो जाती है। क्यों? उसको इस बात का ख्याल है कि मैं अपने बच्चों की हिफाजत कर रही हूँ, तवज्जो चाहता हूँ। तो एहसास जुर्म इंसान को कमज़ोर कर देता है, और एहसास मासूमियत या एहसास हक्कानियत इंसान को मजबूत कर देता है। अगर आपको मासूमीन रोने का हुक्म दे रहे हैं, अगर आपको अइम्मा ताहिरीन इमाम हुसैन इस्लाम की मजलिसों तक आने का हुक्म दे रहे हैं, तो कोई और वजह नहीं है, वो आपके अंदर वही एहसास हक्कानियत पैदा करते हैं कि जो इंसान को सबसे ज़्यादा मजबूत तरीन इंसान बना देता है। वरना यजीद के पास भी आप जाएँ तो आपको कोई नुकसान नहीं होगा, जालिम के पास भी आप जाएँ तो दुनिया में आपको कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन एहसास जुर्म आपको कमज़ोर कर देगा। तो मासूमीन अगर आपको आंसू बहाने का हुक्म देते हैं, मजलिसें बर्पा करने का हुक्म देते हैं, हालांकि दुनिया में बज़ाहिर इसका कोई फ़ायदा नज़र नहीं आता, आपकी एनर्जी, वक्त, पैसा,
या बहुत सारा मैन पावर सब जा रहा है, वाकई जा रहा है, ऐसा नहीं है कि अगर आप मतलब यहाँ बैठे हैं तो एक घंटा आपका नहीं लग रहा है। इसके बावजूद कोई चीज़ तो है कि जो अइमा ताहिरीन आपको हुक्म दे रहे हैं ताकि तुम्हारे अंदर एहसास जुर्म के बजाय एहसास हक्कानियत पैदा हो, तुम कमज़ोर बनने के बजाय मजबूत इंसान बनो। एक सलावत पढ़ दे बार मोहम्मद वाले मोहम्मद। ये वजह कि इमाम हुसैन सलाम ने अपने असहाब की ऐसी तरबियत की थी कि जब भी मसाला कुछ पेश आता था तो वो यही सवाल पूछते थे कि मौला हम हक पर हैं क्यों नहीं, का जब हक पर हैं तो फिर हमें कोई मसला, यानी बस एक हक पर होने का कन्फर्मेशन उन्हें चाहिए था, उसके बाद की कोई मंजिल उनके सामने पोशीदा नहीं थी। हम और आप हैं, हमें बता दिया जाए कि फला रास्ता हक है, उसके बावजूद हमारे 15 मसले होते हैं उस रास्ते पर चलने वाले, लेकिन असहाब इमाम हुसैन सलाम ने इमाम हुसैन सलाम से ये कभी नहीं कहा कि गला कट जाएगा तो हमारे घर वालों का क्या होगा, हम इस दुनिया में नहीं रहेंगे तो हमारे मोहल्ले वालों का क्या होगा, नहीं, सिर्फ एक सवाल, हम उस हक पर हैं या नहीं हैं। अगर हक पर हैं तो फिर उसके बाद की कोई मंजिल असहाब इमाम हुसैन सलाम पर पोशीदा नहीं थी। हमें भी कोशिश करनी चाहिए कि अपने आप को उस मंजिल तक पहुँचा लें कि हमें सिर्फ ये मालूम करना रहे कि फ़लाँ रास्ता हक है या नहीं है, उसके बाद का कोई मसाला हमारे लिए पोशीदा नहीं होना चाहिए। और असहाब इमाम से कल की मजलिस में अर्ज़ किया था कि इमाम मासूम को आप कह सकते हैं कि कहाँ वो कहाँ हम, लेकिन गैर मासूमीन को थोड़ी आप कुछ कह सकते हैं कहाँ वो कहाँ हम, वो तो आपको करना पड़ेगा। हमारे यासिर और मीसम तमार ने जो किया वो तो आपको करना पड़ेगा, अगरचे मौका नहीं है, अगरचे आप ना कर पाएँ, लेकिन जज्बात तो उतने मजबूत होने चाहिए कि आप वो कर ले जाएँ, और अगर वो जज्बा नहीं है तो किसी तकल्लुफ़ में ना रहिएगा। इमाम हुसैन सलाम ने अपने नज़दीकी साथियों को भी दूर किया, हत्ता ये कि इमाम हुसैन सलाम जब मदीने से चल रहे थे तो वहाँ पर सबसे ज़्यादा आपके यकीनी, क्या कहते हैं उसको, भरोसेमंद लोग थे। कूफे वालों को बारे में कुछ नहीं पता था, मदीने में तो आपके असहाबे बावफा मौजूद थे, हज़ारों अफराद ऐसे मिल जाते, लेकिन आपने कितनों को साथ रखा, 82 अफराद। 82 अफराद तो हमारी मजलिस में हो जाते, यानी भरे हुए मदीने में से एक भी इंसान ऐसा नहीं है जो इमाम हुसैन सलाम का साथ न दे रहा हुआ या इमाम हुसैन सलाम का मुखालिफ हो, लेकिन उस भरे हुए मदीने में सिर्फ 82 अफराद। इसका मतलब कि बारगाह मासूम में कोई तकल्लुफ़ नहीं चलता, कोई दोस्ती रिश्तेदारी नहीं चलती। अगर आप उनके हम ख्याल हैं बिस्मिल्लाह, और अगर आप उनके हम ख्याल नहीं हैं तो भी बिस्मिल्लाह, कोई तकल्लुफ़ नहीं है। एक छोटी सी चीज़ मैं अर्ज़ करता चलूँ, एक सलावत पढ़ने बार मोहम्मद वाले मोहम्मद। इमाम हुसैन सलाम को दो अफराद ने मशवरा दिया था, अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास और मोहम्मद इब्ने हनफिया ने न जाने के लिए। ऐसे न जाने कितने अफराद थे, इमाम हुसैन सलाम उस मौके पर भी जा किस बुनियाद पर रहे थे। सबसे पहले मैं वो हदीस पढ़ दूँ, तवज्जो से सुनिएगा। पैगंबर इस्लाम ने वसीयत की थी कि मेरे बाद मदीने को कत्ल व गारत का मरकज़ मत बनाना, यहाँ मुझे सुकून मिला है। हदीस मुत्तफ़क़ अलैह। अब लोग कहते हैं कि वो मुसलमानों ने शोरिश बरपा की, ये कर दी वो कर दी, ठीक है, खुलफा को तो अक़ल करनी चाहिए थी। अब मैं बताता हूँ कि हकीकी जानशीना ने पैगंबर ने क्या किया, मेरे बाद मदीने को कत्ल व गारत का मरकज़ मत बनाना, मुझे यहाँ सुकून मिला है, कोट अनकोट। पहली खिलाफत मदीने में, दूसरी खिलाफत उसी मदीने में, तीसरी खिलाफत उसी मदीने में, सारे फितने उसी मदीने में। मौलाए कायनात जैसे तख्ते खिलाफत पर आए, आपको मालूम था कि मुझसे ज़्यादा फितने वाला दौर किसका होगा, क्योंकि मैं तो किसी को बर्दाश्त ही नहीं करता। थोड़ा बहुत लेन देन करने वाला जो इंसान होता है उसके यहाँ फितने कम होते हैं। मौलाए कायनात को तो पहले से मालूम है कि इससे ज़्यादा फितने वाला दौर कोई नहीं होगा। पहले ही दिन आपने हुक्म दिया कि दारुल हुकूमत कूफा मुंतकिल कर दिया जाए। तवज्जो चाहता हूँ, एक किरदार मौलाए कायनात ने मदीने से मुंतकिल कर दिया कूफा। जैसे ही वलीद ने इमाम हुसैन सलाम से कहा कि मुझे हुक्म हुआ है कि या आपकी बैयत ले लूँ या आपके सरोतन में जुदाई कर दूँ, इमाम हुसैन सलाम ने उसी रात मदीना छोड़ दिया। 82 अफराद को आमादा करने में भी एक रात गुजर जाती है, लेकिन इमाम हुसैन सलाम इसका मतलब पहले से आमादा थे कि जब फितने का मरहला पेश आएगा
तुम्हें पैगंबर इस्लाम की उस हदीस के मुताबिक मदीने में कोई खून रेजी नहीं होने दूंगा। बस एक जुमला अर्ज़ कर दूँ कि जानशीन पैगंबर बन जाना और है, लेकिन हकीकी जानशीन पैगंबर वो होता है जो कौल पैगंबर की आबरू रख लिया करता है। एक सलवात पढ़ दे बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। और फरमा रहे हैं आप, मिला लीजिए किरदार को किरदार से। एहसास हकानियत कहाँ है और एहसास जुर्म कहाँ है? एहसास जुर्म रख कर आप वक्ती तौर पे तो कामयाब हो सकते हैं, हालांकि उसकी भी कोई गारंटी नहीं होती। आप बड़े बड़े एहसास जुर्म रखने वालों की बायोग्राफी पढ़ें या उनसे जाकर इंटरव्यू ले लें, आखिर में उनको यही लगता है कि सब कुछ बर्बाद किया। तो इमाम हुसैन इस्लाम ने कोई एक अमल भी ऐसा, चलिए इमाम हुसैन इमाम मासूम थे, उनके साथियों ने कोई एक अमल भी ऐसा नहीं किया कि जिस पर किसी तारीख लिखने वाले की नज़र पड़ जाए कि हाँ ये काम इस्मत के ख़िलाफ़ हुआ है। बस एक जुमला पूरी ज़िम्मेदारी के साथ और रब्ते मसाइब, आप लोग ज़रा पहले तशरीफ़ लाया करें क्योंकि 1:30 बजे ठीक मिलनी शुरू हो जाती है, और सबसे बड़ा मसला ये कि 45 मिनट से कम में गुफ्तगू मुकम्मल नहीं होती, और 45 मिनट से ज़्यादा के बाद मुकम्मल हो जाए तो भी कोई फ़ायदा नहीं रहता। तकरीबन इंसान नींद में रहता, हम लोगों की भी क्लास होती थी 2:30 बजे, तो हम तो सोते ही नहीं थे कि उठना जंग करने के बराबर होता है उस मौके पर, और इत्तेफाक से उसी मौके पर आप हज़रात को मजलिस सुननी पड़ती है। बहरहाल कोशिश करें कि इंशाल्लाह 1:30 बजे ठीक आ जाएं, ताकि 2:15 बजे ठीक मजलिस तमाम हो जाए। एक सलवात पढ़ दें बर मोहम्मद वाले। तो खैर मैं अर्ज़ कर रहा था कि इमाम हुसैन इस्लाम ने लश्कर मुरतब किया और उसके बाद कहा कि मैं हमें यहाँ से कूच करना है। एक किरदार आपने ये देखा मदीने में, एक किरदार मक्के में। अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर का अगर आपने नाम सुना हो, वाकई करबला के 2 साल के बाद मदीने में हमला हुआ, शातिर तरीन इंसान। यजीद ने दोबारा 2 साल के बाद मदीने में फिर हमला किया। अब जाहिर है कि लोगों में एक आउटरेज था, वलीद को बाहर कर दिया, मरवान और वलीद को लोगों ने मदीने से बाहर निकाला, तो यजीद ने दोबारा लश्कर भेजा। उस मौके पर अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर मदीने में था, मदीने से भागकर चला गया मक्के में कि यहाँ पर कोई हमला करने की जरूरत नहीं करेगा हाजियों के बीच में। मैं किरदार दे रहा हूँ दोनों, एक आपने अभी देखा मदीने में और वही हुआ, उसने जो कैलकुलेट किया था बिल्कुल सही कैलकुलेशन थी उसकी। यजीद का लश्कर 1 साल तक खाने काबा को सीज किए खड़ा रहा, लेकिन अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर अरेस्ट नहीं हो सका। क्यों? क्योंकि अंदर जाकर आप कत्ल गारत नहीं कर सकते। तवज्जो चाहता हूँ, मतलब जो सोच कर वो मदीने से भागा था और 64 हिजरी में यजीद मर गया, लश्कर चला गया, अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर बच गया, उसके बाद उसने खिलाफत की, उसने जनाब मुख्तार से भी जंग की, बहरहाल वो एक तफसील है, लेकिन उसने जो सोचा था कि मैं मक्के चला जाऊँगा खाने काबा के पास तो बच जाऊँगा, वही हाल हुआ। इमाम हुसैन इस्लाम को भी ये बात मालूम थी कि अगर मैं हरम में रहूँगा तो बच जाऊँगा। ये होता है किरदार। उसे जैसे ही पता चला कि मेरी जान को ख़तरा है, उसने काबे में पनाह ले ली। हुसैन को जैसे ही मालूम हुआ कि काबे की हुरमत को ख़तरा है, अपनी जान कुर्बान करने के लिए खड़े हो गए। ये होता है किरदार जिसे इमाम हुसैन इस्लाम ने मदीने से शुरू किया था। और ऐसा नहीं है कि इमाम हुसैन इस्लाम अगर मदीने, हम और आप सुनते हैं कि हाजियों के भेस में कातिल आ गए थे लेकिन कत्ल नहीं कर सकते थे। इमाम हुसैन इस्लाम अपनी जान बचाने के लिए खाने काबा से नहीं निकले थे, काबे की हुरमत को महफूज रखने के लिए। वरना आप ख़ुद बताएं, 30,000 का लश्कर इमाम हुसैन इस्लाम के ऊपर करबला जैसे खुले मैदान में हमला करने की जरूरत नहीं कर रहा है, हाजियों के भेस में छुपा कर लाए गए तलवार के ज़रिए हथियार के ज़रिए कोई इमाम हुसैन इस्लाम से जंग करेगा? जिस जंग में मसलन जिस मकाम पर अब्बास और अकबर और मोहम्मद भी मौजूद हों, तो शहादत का सवाल नहीं था, सवाल था कि खाने काबा की हुरमत पामाल हो जाएगी, और खाने काबा की हुरमत का ख्याल वही कर सकता है जो हकीकी वारिस काबा हो। एक सलवात पढ़ दें बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। पहचान ग्रामी, मैंने अपनी गुफ्तगू तमाम की, इंशाल्लाह बकिया गुफ्तगू और ये कि अय्याम मुहर्रम में खुशी मनानी चाहिए या नहीं मनानी चाहिए, पूरी दुनिया तो मनाती है, मुसलमान क्यों महरूम रह जाते हैं, और ख़ुद आंसुओं के ऊपर कि किस किस इमाम ने आपसे आंसुओं का तकाजा किया है, जबकि आंसू फितरत की बात है, किसी से कह के किसी को नहीं रुलवाया जा सकता। इस पर इंशाल्लाह गुफ्तगू कल होगी, मैंने अपनी गुफ्तगू आज की मुकम्मल
امام حسین میدان کربلا میں پہنچے, اور آج کی تاریخ جن جوانوں سے منسوب ہے ان کی شہادت بھی امام حسین علیہ السلام کا ایک معجزہ ہے. آپ بزرگوں کو تو کچھ باتیں سمجھا سکتے ہیں, اور حتیٰ یہ کہ ایک عمر تک پہنچ چکے جوان کو بھی کچھ باتیں سمجھائی جا سکتی ہیں, لیکن آپ بچوں کو کچھ نہیں سمجھا سکتے, اور اگر آپ انہیں سمجھا بھی دیں تو کچھ دنوں کے بعد وہ چیز ان کے مزاج میں زیادہ دیر تک نہیں رہتی. ایک معجزہ. دوسرا معجزہ لشکر حسینی کا یہ تھا کہ دنیا میں یوں ہی خواتین نرم دل ہوتی ہیں, شہادتوں پر یا اپنوں کی موت پر رو دیا کرتی ہیں, لیکن کچھ ایسی عورتیں آپ کو دنیا میں خواتین مل جائیں گی کہ جو نہیں روتی. تو یہاں تک تو لشکر حسینی میں کوئی خاص بات نہیں نظر آتی کہ خواتین نہیں روئیں, لیکن عزاداران مظلوم کربلا دنیا میں آپ کو اپنے بیٹے کی لاش پر نہ رونے والی خواتین تو مل جائیں گی, لیکن اپنے بیٹے کو شہادت کے لیے رات بھر تیار کرنے والی خاتون نہیں ملے گی. یہ کلیجہ صرف جناب زینب اولیاء مقام کا تھا. اجرکم اللہ, امام حسین علیہ السلام نے اپنے دونوں بھانجے آئے اور کہا کہ مامو جان ہم جنگ کی اجازت چاہتے ہیں. اب یہ وہ تاریخیں ہیں جہاں سے بنو ہاشم کی شہادتیں شروع ہو رہی ہیں. اب اصحاب امام حسین علیہ السلام شہید ہو چکے, اب بنی ہاشم شہید ہو رہے ہیں. امام حسین علیہ السلام نے جناب زینب کے بس دو فقرے سن لیجئے, تفصیلی شہادت انشاءاللہ رات کی مجلس میں آپ سماعت فرمائیں گے. امام حسین علیہ السلام نے دونوں بھانجوں کو گھوڑوں پر سوار کیا اور دونوں بھانجے لڑتے ہوئے چلے. اجرکم اللہ, ایک عجیب فقرہ, یہ دونوں نوجوان لڑتے ہوئے دریا کے کنارے پر پہنچے. اچانک اون نے مخاطب کیا اپنے بھائی کو, محمد خبردار. جی بھائی, کس بنیاد پر خبردار؟ کہا خبردار, ہمارے ہاتھوں کو اور ہمارے ہونٹوں کو دریائے فرات کے پانی سے تر نہیں ہونا چاہیے, ہماری اماں نے منع کیا ہے. خبردار, کبھی دریا کے نزدیک پہنچ جاؤ. یہ دونوں بچے لڑتے رہے لڑتے رہے لڑتے رہے, اور آخر میں ایک آواز گوجی, اے مامو جان ہماری مدد کو آئیے. عباس دوڑے, علی اکبر دوڑے, حسین دوڑے, دونوں بچوں کو لائے اور ماں جناب زینب کے خیمے کے سامنے رکھ دیا گیا. اجرکم اللہ, بس آخری منزل عزادارو. وہ زینب جو کل شب عاشور سے اپنے بچوں کو شہادت کے لیے آمادہ کر رہی تھی, ایسا تو نہیں ہے کہ وہ جنازہ دیکھ کے رونے لگے. زینب نے اپنے آنسوؤں پہ مکمل قابو رکھا, ماں نہ روئی. واقعہ کربلا کی ساری شہادتیں ہو گئیں, زینب حسین پہ تو روئیں لیکن انہوں محمد پہ نہ روئیں. سارے واقعات ہو گئے. سرزمین شام میں زینب کو رونے کے لیے ایک مکان دیا گیا, اس مکان میں بھی زینب حسین کو روئی, اون محمد کو نہ روئی. یہ قافلہ واپس کربلا آیا, کربلا میں سارے شہدا پہ گریا ہوا, حسین پہ روئی, اون محمد پہ نہ روئی. لیکن جب یہ دکھیاری ماں سرزمین کربلا سے مدینہ کی طرف واپس آئی, مدینہ میں نانا کے روزے پہ بھی بھائی کے اوپر گریا کیا, اون محمد کو نہ روئی. لیکن جب اپنے گھر پہنچی, اجرکم اللہ, بچوں کے بستر نظر آئے, زینب نے اپنے آپ کو اون محمد کے بستر پہ گرا دیا. اے میرے بچوں معاف کرنا, تمہاری ماں اتنی غریب تھی کہ اپنے غریب بچوں کی شہادت پہ ساری تاریخ کربلا گزر گئی, لیکن زینب اون محمد پہ نہ رو سکی. اے میرے بچوں معاف کر دینا, اب یہ ماں تمہارے اوپر آنسو بہائے گی. اب دکھیاری ماں اپنے بچوں کا ماتم کرے گی.